दिस इज़ द फर्स्ट टाइम विच आई एम यूजिंग माई ड्रोन। मुझे बिल्कुल भी चलाने नहीं आता भाई लोग, बट फिर भी मैंने ट्राई किया वीडियो देख देख करके। तो कैसा लगा ड्रोन शूट ये बताओ मुझे, क्योंकि आज मैंने सिर्फ और सिर्फ ड्रोन का ही डाला है, अदर चीज़ें नहीं डाली है। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ कल, बाय बाय।